हेलो गाइस, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। आज मैं अनबॉक्सिंग करने वाला हूँ आर्ट पेपर्स जो मैंने ऑनलाइन मंगाया है। मैंने मंगाया स्कॉलर स्टेशनरी से, जो मुंबई में है। मैंने उनके यहाँ से मंगाया A3 ग्रे पेपर 20 शीट्स है उसके अंदर, और वो 170 GSM है। और दूसरा मैंने मंगाया है A3 का पैक है, उसमें भी 170 GSM है, वो भी 50 शीट्स है। और फिर मैंने ऑयल पेंटिंग लूज शीट्स मंगाई है। एक शीट में, एक पैक में 5 है, तो मैंने दो दो पैक मंगाया, टोटल 10 शीट है। तो उसका कॉस्ट अराउंड मुझे जो ऑयल पेंटिंग शीट है उसका कॉस्ट पड़ा 360, 10 शीट का। और जो A3 साइज़ का 170 GSM ड्राइंग पेपर है उसका कॉस्ट पड़ा 360। और अभी आप जो देख रहे हो A3 ग्रे पेपर लूज शीट है, जो कि 170 GSM है, इसका कॉस्ट 300 मुझे पड़ा है। और अभी ये जो मैंने ग्रे शीट अभी मैं ओपन कर रहा हूँ, इस पे मैंने मेरी एक ड्राइंग भी बनाई है। वो मैं आप लास्ट में जाके देख सकते हो मैंने कैसी बनाई है और कैसा ना उसके ऊपर लुक आता है। तो ये जो ग्रे टोन पेपर है, शीट है, वो आई थिंक 170 GSM बट यूज़ करने के लिए अच्छा है। अभी ये है ऑयल पेंटिंग शीट, जो मैंने ईच ईच पैक में 5 है, तो टोटल 10 शीट मैंने मंगाई है। इसके ऊपर भी मैंने पेंटिंग की, आप लास्ट में देख सकते हो। और ये स्केच पैक, तो इसके अंदर टोटल 50 शीट है, और ये मुझे पड़ा है अराउंड 360 में। तो थैंक यू गाइस देखने के लिए। ये मैंने ग्रे टोन शीट पे बनाया है, ये मैंने ड्राइंग पेपर शीट पे बनाया है 170 GSM, और ये मैंने ऑयल पेंटिंग शीट पे बनाया है 300 GSM।